इंडिया के लोगों का वक्त बर्बाद कर रही है। लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि ये पागलपन सही है। क्या है कि मुंबई, बैंगलोर और कई मेट्रो सिटीज में एक डेसिबल मीटर रोल आउट हो रहा है। हर ट्रैफिक पे ये मशीन लग रहा है और इससे होगा ये कि आप अगर ट्रैफिक जाम में फंसे हो और 1 मिनट का टाइमर है वो कम हो रहा है, फिर ट्रैफिक खुल जाएगा। लेकिन इस मशीन के लगने के बाद अगर लोग पे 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 पो चों चों चे पे हॉर्न बजाए और वो हॉर्न का साउंड 85 डेसिबल से ज्यादा हुआ, यानी नॉइज पॉल्यूशन क्रिएट किया, तो फिर ट्रैफिक का टाइम रीसेट हो जाएगा, यानी दोबारा फिर से उतना देर रुको। कई लोग इस सिस्टम को सही कह रहे हैं क्योंकि ट्रैफिक में टाइमर जब चल रहा है तब हॉर्न बजाने का क्या सेंस है। पर फिर भी कई लोग नॉइज पॉल्यूशन करते हैं, तो इस जनता की पनिशमेंट से अब कोई हॉर्न बजाएगा ही नहीं। हॉन्क मोर वेट